हेलो गाइस, तो आज हम अपने घर पर बना रहे हैं भिंडी की सब्जी। और ये हमने अपनी भिंडी को काट लिया है। और ये हमारी हरी मिर्च और टमाटर है। ये भी हमारा तेल कढ़ाई में पक रहा है गरम होने के लिए। ये हमारा तेल पक कर तैयार हो चुका है। अब इसमें हम भिंडी फ्राई करेंगे। ये इसमें हमने भिंडी को डाल दिया है। ये थोड़ा थोड़ा कर सारी भिंडियों को डालेंगे इसमें। ये अब इसको हम चलाएंगे हल्के हल्के। ये हमारी भिंडियाँ जो है तेल में फ्राई हो रही है अभी। ये भी हम प्याज कट करेंगे। ये हम भिंडी को हल्का ब्राउन होने तक पकाएंगे। ये हमने प्याज को स्लाइस कर लिया है। ये हमारी भिंडा हल्की हल्की ब्राउन होने लग रही है। अभी थोड़ी देर बाद हम इसको निकाल लेंगे। ये हम इसको निकाल रहे हैं इसमें से। ये इसमें हम अब जीरा डाल लेंगे।